बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि हम अपनी कैटसिस की तार को किस तरह से बना सकते हैं, इसको RJ45 कनेक्टर किस तरह से इंस्टॉल लगा सकते हैं। तो इसके लिए हमें एक कैटसिस की तार चाहिए, पैच केबल, और एक हमें क्रिम्पिंग टूल चाहिए, 2 कनेक्टर्स चाहिए RJ45 और एक टेस्टर चाहिए ताकि हम चेक कर सकें हमारी तार ठीक है कि नहीं ठीक। तो सबसे पहले आए हम आपको स्टार्ट करके दिखाते हैं। हम अपनी पैच केबल बनाते हैं, इसको इस तरह से आपने छील के इसको खोल लेना। इसके अंदर हमारे पास 4 पेयर होंगे मुख्तलिफ, इसकी हम आपको पेयरिंग भी सिखाएंगे। सबसे पहले आएगी लाइट ऑरेंज और डार्क ऑरेंज। इसको ऐसे करके इसको सीधा कर लेंगे, ठीक है जी। ये आ गई लाइट ऑरेंज और डार्क ऑरेंज। इसके बाद आएगी हमारे पास लाइट ग्रीन, ये हमारे पास आ गई लाइट ग्रीन। इसके बाद हमारे पास आएगी डार्क ब्लू। याद रखिए आपने पेयरिंग ख़राब नहीं करनी, क्योंकि अगर आपकी पेयरिंग गलत हो जाएगी तो आपके कनेक्टर्स काम नहीं करेंगे। और लास्ट थर्ड लास्ट पे आएगी आपकी डार्क ग्रीन। देख सकते हैं आप, लाइट ऑरेंज, डार्क ऑरेंज, लाइट ग्रीन, डार्क ब्लू, लाइट ब्लू, फिर डार्क ग्रीन, लाइट ऑरेंज और फिर डार्क ऑरेंज। ये आपने पेयरिंग याद रखनी है, इसमें आपकी मिस्टेक ना हो। पेयरिंग आपकी ख़राब होगी तो आपकी तार काम नहीं करेगी, तार शॉर्ट में एरर आ जाएगा, या फिर इस तरह के मज़ीद काफ़ी एरर आ सकते हैं। आपने कनेक्टर लेना है, इसके जो नीचे वाली पिन है, लॉक है, इसको आपने नीचे की साइड पे रखना है, ठीक है जी। इसको फिर आपने ऐसे नीचे की साइड पे रख के इसको आपने बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट आगे की तरफ मूव कर देना। देख सकते हैं कि हमारा कनेक्टर इसके अंदर लग गया। अब हम इसको क्रिम्पिंग टूल में डाल के तो पंच करते हैं। आप ऐसे इसके अंदर डाल के प्रेस करके नीचे की तरफ, ताकि तार हमारी बाहर ना आ जाए, और ज़ोर से आपने पंच कर देना। ये हमारा ये पंच हो गया, और आप ये देख सकते हैं बस हमारी बिल्कुल बेहतरीन पेयरिंग हो गई। इसके बाद हम दूसरी साइड पे भी ऐसे ही करेंगे। तार को आपने छीलना है, तार हमारी काफ़ी हार्ड है ये, तो मैं कॉपर की तार यूज़ की है। ये इसको आपने ऐसे ओपन किया, यहाँ से आपने काटा इसको। इसकी भी बिल्कुल आपने सेम वैसी ही पेयरिंग करनी है जो आपने पहले वन साइड की पेयरिंग की थी। अगर पेयरिंग आपकी गलत होगी, मिस्टेक होगी, तो आपकी तार बिल्कुल भी काम नहीं करेगी। इसी में वैसे ही सबसे पहले लाइट ऑरेंज, और उसके बाद डार्क ऑरेंज, फिर उसके बाद लाइट ग्रीन, फिर उसके बाद हमारे पास आएगी डार्क ब्लू, फिर लाइट ब्लू, डार्क ग्रीन, उसके बाद फिर लाइट ब्राउन, और सबसे एंड पे आगे हमारे पास डार्क ब्राउन। इसको अपने यहाँ से कट करना है। कट करने के बाद वैसे ही बिल्कुल लॉक आपने नीचे रखना है, और बिल्कुल ऐसे इसको आपने तरतीब से आपने इसको अंदर की तरफ डाल देना, और ज़ोर से प्रेस करते हैं। प्रेस करने के बाद आपने दोबारा लाजमी देख लेना कि आपकी पेयरिंग ओके है। हमारी पेयरिंग बिल्कुल ओके है। क्रिम्पिंग टूल से आपने क्रिम करने से पहले आपने चेक कर लेना, पंचर से पहले। अब इसको वैसे क्रिम करेंगे।
ये देख सकते हैं कि हमारी तार बन चुकी, क्लिपिंग टूल हो चुकी। अब इसके बाद हम आपको टेस्टर में चेक करवाते हैं कि हमारी तार सही है कि नहीं सही। तो सिंपली आपने इसकी एक तार आपने इसमें लगा देनी है और एक तार आपने अपने टेस्टर की दूसरी साइड पे लगा देनी है। देख सकते हैं कि हमारी तार बिल्कुल ठीक है, 8 के 8 हमारे करेक्ट आ रही हैं। देख सकते हैं ये कनेक्टेड आ रहा है। थैंक यू वॉचिंग। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो काइंडली मेरे चैनल सब्सक्राइब कर दें। ओके, अल्लाह हाफिज़।